पैसिफिक ओशियन के बीचों बीच एक ऐसी जगह है जिसे लोग ओशियन का ब्लैक होल कहते हैं। यहाँ पानी अचानक से नीचे की ओर खींचने लगता है और जो भी इसमें फंस जाता है वो वापस नहीं आ पाता। साइंटिस्ट कहते हैं ये रियलिटी में एक बड़ा अंडर वाटर सिंक होल है जिसकी गहराई इतनी ज्यादा है कि अब तक कोई उसके नीचे तक पहुँच नहीं पाया है। लेकिन स्थानीय मछुआरे मानते हैं कि ये किसी दूसरी दुनिया का दरवाजा है जो समुद्र के नीचे खुलता है। उनका कहना है कि जो इसमें चला जाता है वो किसी अनजान दुनिया में पहुंच जाता है। अब सोचिए अगर ये सच है तो वहां जाने वाले का क्या होगा? क्या ये सिर्फ साइंस है या रियलिटी में कोई रहस्यमयी शक्ति काम कर रही है?